जरा गौर से देखिए इस पूरे नजारे को। इन बच्चों को शरारत को देखिए, कोई उछल रहा है तो कोई कूद रहा है, कोई खिलखिला रहा है। पढ़ाई के अलावा ये बच्चे जमकर मस्ती कर रहे हैं, वह भी उस समय जब मास्टर साहब, माफ कीजिएगा, जब हेडमास्टर साहब खुद ही क्लासरूम में मौजूद हैं। आप चौंक गए ना? मास्टर साहब की उपस्थिति में ये छात्र मस्ती कर रहे हैं। मास्टर साहब होशो हवास में नहीं है। मास्टर साहब रतजगा करके स्कूल पहुंचे हैं। शरारती बच्चों में से किसी ने वीडियो बना ली और यह वीडियो वायरल भी हो गई, हाकिमों तक भी पहुंच गई। अब तो मास्टर साहब से स्पष्टीकरण भी मांगा गया है। शिक्षा विभाग ही बताएगा कि इस पर कार्रवाई होगी या नहीं, पर यह वीडियो देखकर कई सोने वाले मास्टर साहब होशो हवास में आ गए होंगे। दरअसल यह मामला राजधानी रांची से सटे गुमला जिले के भरनो प्रखंड का है। मास्टर साहब राजधानी रांची से रोज जाते हैं गुमला उसी स्कूल में पढ़ाने। तमाम इसी तरह के रोचक वीडियो के लिए द न्यूज पोस्ट को देखते रहिए।